तेरे को पता नहीं क्यों हो रहा है? पिछले हफ्ते तो तुमने आइसक्रीम का सैंपल खाया था ना, इसीलिए हो रहा है। ये कह रहा था मत खा मत खा मत खा, मगर तुझे तो हर फ्री की चीज मुंह में घुसानी उठती है। हाँ, खोलते जाओ बार बार गाड़ी की खिड़कियां खोलते जाओ। तुमने तो किसी की सुनी भी नहीं है। किस खुशी में एसी को 27 डिग्री सेल्सियस पे रखते हो तुम बताओ? जब मैं कहता हूँ 30 डिग्री सेल्सियस बिल्कुल सही होता है, 27 पे क्या किस खुशी में करते हो तुम? किस खुशी में 27 डिग्री सेल्सियस करते हो तुम? कहता हूँ बीमार हो जाओगे, बीमार हो जाओगे। आइसक्रीम के सैंपल मत खाओ, गाड़ी की शीशे मत खोलो, 27 डिग्री सेल्सियस पे मत करो। Finally he's gone. ओ बेवकूफ, दो तू पादरा है ना, इसलिए हो रहा है क्योंकि तू पूरा दिन पिज्जा खाते रहता है। पिज्जा पूरा दिन पिज्जा, कभी मैकडॉनल्ड को हाथ ही नहीं लगाना। जब देखो मुंह में पिज्जा ठूस रहा होता है।